तंबाकू खांसी। आपके फेफड़े मदद की गुहार लगा रहे हैं। स्मोकर्स खांसी का कारण क्या है? तंबाकू के धुएं में रसायन और कण होते हैं जो फेफड़ों और वायुमार्ग को उत्तेजित करते हैं। शरीर अतिरिक्त बलगम बनाने और उसे निकालने के लिए खांसी करने की प्रतिक्रिया देता है। सुबह खांसी क्यों ज्यादा होती है? आपके फेफड़ों में छोटे क्लीनर, सिलिया, धूम्रपान से धीमे हो जाते हैं। सोते समय कुछ सिलिया ठीक हो जाते हैं और सफाई करने की कोशिश करते हैं, जिससे आपको उठते समय खांसी आती है। स्मोकर्स खांसी गंभीर फेफड़ों की बीमारी, सीओपीडी, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज का शुरुआती लक्षण हो सकती है। खांसी को नजरअंदाज न करें, आपके फेफड़ों को मदद की जरूरत है।